नमस्कार, मेरा नाम सारी है। मैं इंडिया भवन से परफॉर्मेंस कर रही हूँ। आपको देखा नहीं जा रहा, जो घर में जो कुकिंग करते हैं, जेंट्स हो बा लेडीज हो बा जो भी हो, तो हमको एक टाइम बनाना चाहिए। जो कि एंड्रॉयड फ़ोन टैबलेट पर एक ऐप है जो कि किचन टाइमर प्लस। किचन टाइमर प्लस क्या होता है, इसमें थोड़ा आप टाइम दे देंगे, जितने समय आप कुकिंग कर सके उतने समय फटाफट कुकिंग कर सके। तो वो ये ऐप्स कैसे आपको डाउनलोड करें मैं दिखाती हूँ। एक प्योर ऑन कीजिए, ऊपर लिखिए किचन टाइमर। किचन टाइमर जो लिखना है 1 पे जाइए, 2 कितने भी सिस्टम के आ रहा है ये, तो बेहतर है किचन टाइमर प्लस जो लिखा है थर्ड में, ये बहुत बढ़िया है। इसमें क्या है आपको दिखा देती हूँ। देखिए, इसमें मैंने टाइम दे दिया, मुझे टाइम करना है 25 मिनट काम करना है। 25 मिनट के अंदर मैं गैस चलाऊँ या इंडक्शन चूल्हा चलाऊँ या हीटर चलाऊँ, कोई भी चलाऊँ। इसमें प्रेशर कुकर कुकिंग कर रही हो या कोई भी इसमें कुकिंग कर रही हूँ, इसमें राइस और कोई भी चीज़ इसमें मैं कुकिंग कर रही हूँ। जो कुकिंग कर रही हूँ इसमें, तो मुझे टाइम देना है। इसमें 25 मिनट के अंदर में अभी मुझे अपना दुकान जाना है सुबह सुबह, और या कोई ऑफिस में काम कर रहा है तो ऑफिस जाना है, या कोई जितने जल्दी हो सके। तो मेरे ने सप्राई लाइएगा, मैं सारी का सोई लेडीज टेकी निकल को। तो ये जो आप छोड़ रहा हूँ, इसको घर में जो कुकिंग करते हैं तो ये आप यूज़ कर कीजिए और देखिए। जी, मुझे 30 मिनट के अंदर मुझे कुकिंग करना है तो 30 मिनट दे दीजिए। 35 मिनट के अंदर यदि कुकिंग करना है 35 दीजिए। 40 मिनट के अंदर जो कुकिंग करना है 40 मिनट दीजिए। जितनी जो टाइम लिखा है, तो इसमें जैसे आपको माइक्रोवेव या जो कि वॉशिंग मशीन जो टाइमर ऑन करते हैं, इसमें टाइम ऑन कर सकते हैं। इसके द्वारा क्या होता है, जल्दी काम खत्म हो सके, अपना बाहर जाकर अपना ऑफिस संभाल सके, या कोई दुकान चला रहे दुकान चला सके। ओके, मैं आपको एग्जांपल दिखाती हूँ। जैसे भी टाइम खत्म होने बाद इसी तरह साउंड होगा। देखिए, प्लीज़ लेडीज टेक्निकल में सारिका सोई भुवनेश्वर से मैं परफॉर्मेंस कर रही हूँ। मेरा चैनल सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा, और मुझे आप सपोर्ट चाहिए भी। जितने भी ऐप्स मैं यूज़ कर रही हूँ, आप इसको अपने टैबलेट और एंड्रॉयड फ़ोन पे यूज़ करके देखिए घर के लिए। देखिए, टाइमर चल रहा है अभी। घंटी के साउंड एक आएगा। यारो, ये मैं दिमाग में सोच के सब निकाला है ऐप्स में। तो आप इसको गूगल प्ले स्टोर पर कोई भी ऐप स्टोर यूज़ कर रहे हैं तो इसको यूज़ कीजिए। ये देखिए, इसी तरह साउंड आएगा और आपका खाना इधर रेडी हो सकता है जल्दी, और जल्दी निकल सकते हैं अपना ऑफिस या दुकान संभालते हैं, कोई भी। ओके, मेरा चैनल सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा। मैं सारिका स्वाई को जय हिंद भारत।